नगरपालिका राउतसर के वार्ड पार्षदों ने आज उपखंड अधिकारी राउतसर को जिला कलेक्टर के नाम ज्ञापन भेजकर नगरपालिका द्वारा विपक्षी पार्षदों के वार्डों के साथ पक्षपातपूर्ण व्यवहार करते हुए मूलभूत सुविधाओं से वंचित रखने के आरोप लगाए हैं। पार्षदों ने ज्ञापन में बताया कि रावतसर कस्बे में स्ट्रीट लाइटें बंद पड़ी है, कस्बे के वार्डों में व मेगा हाईवे सड़क पर गंदगी का आलम पसरा पड़ा है और मानसून पूर्व की तैयारियों पर भी कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। बारिश के बाद होने वाले जल भराव से आमजन को दो चार होना पड़ेगा, लेकिन पालिका प्रशासन का इस ओर कोई ध्यान नहीं है। इसी के साथ ही विपक्षी पार्षदों ने निर्माण कार्यों में गुणवत्ता की जांच करने के लिए पालिका में एक प्रयोगशाला स्थापित करवाने की मांग रखी है, जिससे घटिया निर्माण कार्यों पर रोक लग सके। हमारी पिछले 6 महीने से नगरपालिका प्रशासन कोई सुनवाई नहीं कर रहा है। स्ट्रीट लाइटें जो रात में अंधेरा रहता है वो बंद पड़ी है। जैसे ही ठेकेदार को सूचित किया जाता है, ठेकेदार के पास एक ही जवाब है कि मेरे पास लाइटें उपलब्ध नहीं है, नगरपालिका ने टेंडर नहीं किया। रात में दुर्घटनाएं हो रही हैं, चोरी की वारदातें बढ़ रही हैं, नगरपालिका इस पर ध्यान नहीं कर रही। दूसरा सबसे ज्वलनशील मामला है जो ये है कि अभी बारिश का मौसम स्टार्ट होने वाला है। रावतसर शहर के जो बारिश के पानी की निकासी का जो सिस्टम है वो नगरपालिका द्वारा अभी तक नहीं देखा गया है। आज हालत ये है कि यदि रावतसर शहर में 10 बारिश हो जाती है, उंगल बारिश हो जाती है, तो शहर डूबने की कगार पे आ जाएगा। हमारे जो पार्षद हैं 6 नंबर से या 7 नंबर से या 5 नंबर से हैं, उन पार्षदों की ये प्रॉब्लम है कि वो वार्ड है जो डूब जाएंगे, आम नागरिकों को प्रॉब्लम होगी और प्रशासन उसके ऊपर ध्यान नहीं दे रहा।